हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ एक ऐसी रेसिपी जिससे आपके दोस्त भी दुश्मन बन जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं एक ऐसी रेसिपी। इसके लिए मैंने 1 स्पून लौंग ली है। इसको हम बिल्कुल फ्लेम सिम पे रखेंगे और 1 मिनट के लिए इसको सौटे कर लेंगे। फ्लेम हमारी बिल्कुल सिम पर है। 1 स्पून मैं ले रही हूँ छोटी हरी इलायची। इसको भी हम सौटे कर लेंगे 1 मिनट के लिए। फ्लेम हमारी बिल्कुल सिम पर ही रखेंगे हम। 1 मैं ले रही हूँ 1 इंच सौंठ। ये सूखी हुई जिंजर होती है, अदरक। इसको हम लेंगे। इसकी खुशबू और फ्लेवर बहुत अच्छा होता है और ये हमारे जॉइंट्स के लिए, मस्कुलर पेन के लिए बहुत अच्छी होती है। लौंग हमारी कफ एंड कोल्ड और ये बदलते मौसम में हमारे लिए, बॉडी के लिए बड़ा अच्छा रहता है। इससे हमारा कफ एंड कोल्ड भी कंट्रोल में रहता है। और हरी इलायची से फ्लेवर तो देता ही है, साथ में हमारा डाइजेशन बहुत अच्छा रखता है। इसको भी हम 1 मिनट के लिए सौटे कर लेंगे। अब ये हम ले रहे हैं हमारा मेन इंग्रेडिएंट। ये हमने लिया है दालचीनी, कार्डमम। इसको हम लेंगे अप्रॉक्सी 60 से 70 ग्राम। इसको भी हम ऐड कर देंगे और इसको भी 1 मिनट के लिए हम सौटे कर लेंगे। दालचीनी हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। कोलेस्ट्रॉल भी कम करती है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम कर देती है। आज मैं बना रही हूँ चाय का एक ऐसा मसाला जिसको आप बनाना शुरू करेंगे, चाय को, उसकी खुशबू दूर दूर तक जब फैलेगी तो आपके दुश्मन भी दोस्त बन जाएंगे और चाय पीने के लिए, चाय का लुत्फ़ उठाने के लिए आ जाएंगे। 1 मिनट इसको सौटे हमने कर लिया है। अब फ्लेम को हम ऑफ करेंगे और इनको ठंडा होने देंगे। ये फ्लेम हमने ऑफ कर दी थी, सारी चीज़ें ठंडी हो चुकी हैं बिल्कुल। अब इनको मैं ब्लेंड कर मिक्सर में बिल्कुल बारीक पीस लूँगी। देखिए बनकर तैयार है एक ऐसा चाय का मसाला जिसको आप बनाना शुरू करेंगे चाय, और आपने ये मसाला अगर उसमें डाल दिया तो आपके नेबर्स भी इस खुशबू से खिंचे चले आएंगे और आपके जितने भी दुश्मन हैं वो भी आपके दोस्त बनते देर नहीं लगेगी। तो जल्दी से बनाइए ये मसाला और चाय पीकर मुझे बताइए कैसा लगा। ये वैसे भी बहुत अच्छा है हार्ट के लिए, हेल्थ के लिए, हमारी मस्कुलर्स के लिए, मस्कुलर वेन्स के लिए, सबके लिए। तो बनाकर एक बार मुझे बताइएगा ज़रूर कैसा लगा। और हाँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और मुझे एक बार बताइएगा ज़रूर कमेंट करके कैसा लगा। ओके।